तो इस गेम में आपको करना कुछ नहीं होता है, केवल इस बॉल को यहाँ से लात मारकर इस गड्ढे में गोल करना होता है। जो भी ऐसा कर देगा उसे इनाम में एक न्यू केटीएम बाइक दी जाएगी। फिर केटीएम बाइक का नाम सुनकर गांव के सभी लोग यहाँ इकट्ठा हो जाते हैं और एक एक करके आकर इस गेम को जीतने का पूरा ट्राई करते हैं। लेकिन कोई भी बंदा इस बॉल को इस गड्ढे में गोल कर नहीं पा रहा था। तभी ये लड़का आता है और कहता है, अगर मैं इस केटीएम बाइक को जीत गया तो मेरी माँ बाइक देखकर बहुत खुश होगी, इसलिए ये गेम मुझे हर हाल में जीतना ही होगा। आपको क्या लगता है ये लड़का इस गेम को जीत पाएगा? लेकिन वो देखने से पहले आप भी प्रभु हनुमान जी के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख कर जाना। और ये क्या दोस्तों, ये लड़का सच में इस गेम को जीत जाता है। मतलब